दाम लगाते थे। देखो दोस्तों, फिल्टर गाड़ी का निकालने के बाद इसकी आवाज़ सुनो कैसी आती है भाई, धीरे। और इसका फ़िल्टर लगाने के बाद फ़िल्टर भी चेंज हो चुका है, पहले की तरह नहीं है फ़िल्टर भी। फ़िल्टर लगाओ, अब फ़िल्टर लगाने के बाद 2025 मॉडल की स्प्लेंडर, पहली सर्विस, अपनी मर्ज़ी से कर लो।